वाह! ये देखिए कितना प्यारा नज़ारा है यहाँ पे। यहाँ पे हम लेके आए हैं आपको ये पास ये ट्रक। वाह! और इस ट्रक में अभी हम जानवरों को लोड करेंगे। चलो देखते हैं। ये देखिए 3 जानवर हमारे पास हैं। चीता, गाय और ये बारहसिंघा। वाह! कितना प्यारा है। चलो इनको इसी में लोड कर देते हैं। चलो एक दूसरे के ऊपर डाल देते हैं। ओह नो! अब तो गिर गई। चलो यहाँ पे ऐसे रख देते हैं। वाह! बहुत ही सुंदर। चलो इसको यहाँ से लेके जाओ। चलो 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 जाओ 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 जाओ। वाह! ये देखो कितना प्यारा। ओ नो नो नो! ये देखिए डुमडुम, आप यहाँ पे क्या कर रहे हो? वाह! डुमडुम को जानवर से डर लगता था इसीलिए मैंने जानवर हटा दिए। डुमडुम। वाह! ये देखिए रोबो। वाह! कितना प्यारा रोबो है, बहुत ही सुंदर। ओ नो! कितना अच्छा लग रहा है। रोबो के पास में ये देखिए शेर। वाह! रोबो और शेर की दोस्ती हो गई। चलो इसे हैंडशेक करो। चलो मिलाओ मिलाओ हाथ मिलाओ। ओह नो! ये देखो इसको सहला रहा है। वाह! बहुत अच्छे। ओ नो नो नो! ये क्या रेसिंग बाइक और डंपर। वाह! कितना प्यारा लग रहा है। ये देखिए रेसिंग बाइक बहुत ही सुंदर लग रही है। इसके नीचे ये देखिए क्या है। वाह! ओ नो! कितनी प्यारी बैलगाड़ी, बहुत बढ़िया। ओ नो नो नो! चलो इसको हम चला के देखते हैं। वाह! ये देखो कितनी प्यारी चल रही है। चलो इसको यहीं पे रख देते हैं, कोई काम लगेगा तो इसको हम ले जाएंगे। ये देखिए शेर। वाह! कितना प्यारा शेर है, बहुत बढ़िया। कितना अच्छा शेर लग रहा है। चलो शेर आपको हम लेकर चलते हैं यहाँ से। ओ नो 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 नो! ये यहाँ रुक गया। चलो रुक जाओ यहाँ पे। ओ नो! ये देखिए यहाँ पे एक चिड़िया। ओ नो नो नो! पेड़ पे बैठी है चिड़िया, बहुत ही सुंदर लग रही है। इनके पास एक झूला भी है। चलो ये देखो झूला झूल रहा है। वाह! टकला, यहाँ पे टकले आप क्या कर रहे हो? ओ नो! टकला तो यहाँ झूला देखने आया था और चिड़िया के पास भी है। ओ नो! टकले के पास एक घर। वाह! कितना प्यारा घर है टकला आपका। चलो टकले को घर के ऊपर बिठा देते हैं। वाह! कितना अच्छा लग रहा है। यहाँ पे देखो हमारा एक मोटू। वाह! कितना प्यारा मोटू है। वाह! चलो चलो मोटू आप घर के पास आ जाओ। बहुत बढ़िया। ओ नो! शिप। वाह! कितना प्यारा शिप है। चलो इसको लेकर चलते हैं। ओ नो! यहाँ पे तो एक ट्रैक्टर खड़ा है छोटा सा, उसमें टक्कर हो जाएगी। चलो इसको यहीं पे रोक देते हैं। वाह! ये देखिए। ओ नो! गेंडा। ओ ओ ओ! कितना प्यारा गेंडा है, बहुत ही सुंदर। ओ गेंडा, चलो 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 चलो। ओ नो! गेंडा तो यहाँ ट्रॉली के पास आ गया। वाह! ट्रॉली के पास एक जेसीबी भी है। चलो जेसीबी से मिट्टी भरते हैं ट्रॉली में। वाह! ये देखिए जेसीबी और ये हमने मिट्टी भर दी। एक बार दोबारा से भर के दिखाते हैं आपको। वाह! कितना प्यारा। चलो ट्रॉली को यहाँ से हम ले जाते हैं। चलो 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 चलो। वाह! ये देखो चली गई ट्रॉली। ओह नो! ये देखिए कितना प्यारा ट्रैक्टर। ओह नो! बड़ा सा ट्रैक्टर है, बहुत अच्छा ये ट्रैक्टर है। ओह नो! बहुत सुंदर लग रहा है। वो ये क्या चिड़िया। वाह! देखिए चिड़िया के पंख कितने अच्छे हैं। हेलो चिड़िया, कैसे हो आप? ये देखो चिड़िया चल रही है, डिग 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 डिग। चलो चिड़िया आप यहीं पे रुक जाओ। वाह! आर्मी ट्रक। ओह नो! कितना प्यारा ट्रक है। वाह! एरोप्लेन। ओह नो! चलो एरोप्लेन को हम उड़ाते हैं। ज़ूम ज़ूम ज़ूम। ये देखिए आ गया, ज़ूम करके अपने पास आ गया। वाह! दो हाथी कितने प्यारे लग रहे हैं। एक ये देखिए ब्लैक कलर का और ये देखिए वाह येलो कलर का, कितना प्यारा हाथी लग रहा है, बहुत ही सुंदर। चलो इनको दोनों को आपस में बातें कराते हैं। हेलो, ये देखो इसकी सूंड में मैंने फंसा दिया। वाह! एव गिर गया है तो चलो इसको खड़ा कर देते हैं। ओह नो! ये देखिए वाह! कितना प्यारा प्लेन है, बहुत ही सुंदर। चलो इसको भी उड़ाते हैं। शू। वाह! ये देखो आ गया, बहुत बढ़िया लग रहा है। खिलौने रखे हुए हैं, देखते हैं ये क्या मिल। ओ नो नो नो! ये क्या? ये देखिए एक ऊंट और एक जिराफ। वाह! दोनों आगे पीछे जा रहे हैं कहीं को। चलो बहुत ही अच्छे लग रहे हैं, बहुत ही बढ़िया। और भी आगे देखते हैं हमें क्या मिलने वाला है। ये क्या? वाह! ये कुछ उल्टा पड़ा है, चलो इसको हम सीधा करके आपको दिखाते हैं। वाह! वो नो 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 नो! एरोप्लेन। वाह! कितना प्यारा प्लेन है। चलो इसको यहीं पे रख देते हैं, बहुत ही अच्छा लग रहा है। चलो और भी आगे देखते हैं हमें यहाँ पे क्या मिलने वाला है। ये क्या? ओ नो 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 नो! सीएनजी ऑटो रिक्शा। वाह! बहुत ही प्यारा बढ़िया है, बहुत ही अच्छा लग रहा है। वो नो नो नो! कितना प्यारा है। चलो और भी आगे देखते हैं हमें यहाँ पे क्या मिलने वाला है। वो वाह! ये क्या? गैंडा। ओ नो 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 नो! कितना प्यारा गैंडा है। वाह! देखिए बहुत ही लाजवाब गैंडा लग रहा है। ओ नो! चलो और भी यहाँ पे हम देखते हैं हमें क्या मिलने वाला है। वो ये क्या?
ओ नो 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 गाइस, ये देखिए मोटरसाइकिल, वो भी है रेसिंग, जिसे हम रेसिंग बाइक कहते हैं। बहुत ही अच्छी, मगर इसने हेलमेट नहीं लगाया हुआ है, बहुत गंदी बात है। चलो हेलमेट लगाओ और भी आगे देखते हैं। वाह, ये क्या डंपर, ओ नो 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 नो, कितना प्यारा और छोटा सा डंपर है, बहुत ही अच्छा लग रहा है। थैंक यू गाइस। वाह, ओ नो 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 नो, ये क्या, ये देखिए मोटू और पतलू। ये मोटू, आप कहाँ जा रहे हो? मोटू और पतलू दोनों शहर पे निकले हैं। चलो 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 मोटू, ओ नो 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 नो, रुको रुको रुको। ये क्या, मोटू को मैं बैठाता हूँ इसमें डंपर में। वाह, मोटू आप डंपर में बैठ जाओ। ओ ओ मोटू, आप तो आ नहीं रहे हो। चलो मैं आपको लेटा देता हूँ इसमें। वाह, ऐसे लेटाता हूँ मोटू को। वाह, चलो चलो, जाओ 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 जाओ, यहाँ से जाओ जाओ। ओ पतलू बचा है, चलो पतलू आप भी चलो। पतलू को पैदल चलना पड़ेगा क्या? नहीं नहीं, मुझे लग रहा है नहीं जाना पड़ेगा। ओ नो, ये देखिए रिक्शा। वाह, चलो पतलू को हम रिक्शे में ऐसे डाल देते हैं। ओ नो नो नो, चलो पतलू। वाह, कितना प्यारा लग रहा है। ओ नो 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 नो, चलो जाओ जाओ जाओ। ओ नो, वाह, ये देखिए रेसिंग बाइक। वाह, कितनी सुपर बाइक है, बहुत अच्छी। ये क्या, डोरेमोन। वाह, ओ नो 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 नो, कितना प्यारा डोरेमोन है। चलो आप ढोलक बजा के दिखाओ। बहुत अच्छे, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत सही। वाह, ये क्या, सीएनजी ऑटो रिक्शा। वाह, कितना प्यारा है। ओ नो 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 नो, बहुत अच्छा। ये देखिए इधर से बहुत प्यारा लग रहा है। ओ, इसके ऊपर ये क्या रखा हुआ है? ओ नो, ऊंट, कितना प्यारा ऊंट है, बहुत ही सुंदर। देखो बच्चों, कितना सुंदर लग रहा है ऊंट। इसे हम यहीं पे रख देते हैं, कोई छेड़छाड़ नहीं। ओ नो, ये देखिए छोटा सा ट्रैक्टर और इसके पीछे ट्रॉली। वाह, कितना प्यारा लग रहा है, बहुत ही अच्छा। ओ नो नो, वाह, ये क्या, ऊंट। वाह, कितना प्यारा ऊंट है, बहुत ही अच्छा। इसके ऊपर ये बच्चा छोटा सा बैठा है, देखिए कितना प्यारा लग रहा है, बहुत ही बढ़िया। ये क्या, ओ नो, गैंडा। वाह, कितना प्यारा गैंडा है, बहुत ही सुंदर, बहुत अच्छा लग रहा है। ये क्या, ओ नो, टाइगर। वाह, कितना प्यारा टाइगर है, खूंखार टाइगर। गैंडा, आप इससे बच के रहना, वरना ये टाइगर आपको काट लेगा। चलो यहीं पे रोक देते हैं इसे। वाह, ओ नो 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 नो, शेप। वाह, कितना प्यारा शेप है। चलो चलो, इसको हम ले चलते हैं। रुको रुको रुको, ये क्या, एक्सीडेंट हो जाएगा, पीछे आ जाओ, पीछे आ जाओ। ये दोनों आज एक्सीडेंट करने के मूड में थे। आप भी एक्सीडेंट करोगे क्या? नहीं एरोप्लेन, आपको एक्सीडेंट नहीं करना है। आपको उड़ान भरनी है यहाँ से और निकल जाना है इसके ऊपर से। वाह, ये देखिए इसके ऊपर से निकल गया। वो नो, यहाँ पे आ गया। चलो एरोप्लेन निकल गया है, अब आप भी जाओ। ये देखिए, ओ नो, ये क्या, दो जंगली जानवर बंदर को रोक के खड़े हुए हैं। ये देखिए शेर, और ये देखिए जिराफ। वाह, इसने मंकी को रोक के रखा है। मंकी, आप यहाँ से कैसे निकलोगे? चलो पहले हम यहाँ से स्टीमर को हटाते हैं। चलो चलो चलो, जाओ जाओ जाओ, आप आगे जाओ। ये यहाँ से मंकी को हम चुपचाप निकाल देते हैं, वरना ये जानवर निकलने नहीं देंगे। चलो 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 चलो, वाह, यहाँ से निकल जाओ। ये देखिए कितने खूंखार जानवर हैं। चलो आप जंगल की ओर जाओ। चलो जाओ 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 जाओ, यहाँ से आप जंगल में आ जाओ। चलो आपको भी हम यहाँ पे जंगल में ले आते हैं। ये देखिए आ गया, कितनी तेजी से दौड़ रहा है। ये देखिए जंगल में आ गया। वाह, ओ नो, ये क्या, बहुत छोटा सा ट्रैक्टर। वो, इसके पीछे ये क्या है, टैंक पानी का। वाह, बहुत ही प्यारा टैंक है, बहुत ही प्यारा ट्रैक्टर भी है, बहुत अच्छा लग रहा है। ओ नो नो नो, ये क्या, इसके आगे तो ये बैलगाड़ी रखी हुई है। ओ नो, बैलगाड़ी के आगे क्या, शेर सो रहा है। वाह, ये तो बहुत खतरनाक हो गया आपके लिए बैल। चलो चुपके से आप यहाँ से निकल जाओ, वरना आपको अभी ये मारेगा यहाँ पे। चलो बैल, आप यहाँ से निकल जाओ, निकल जाओ, चलो जाओ जाओ जाओ। ये देखिए शेर सो रहा है, चलो हम शेर को नहीं जगाते हैं, वरना ये अभी तांडव काटेगा। चलो हम आगे देखते हैं। वो नो, हाथी। वाह, कितना प्यारा हाथी है, बहुत बड़ा हाथी है। चलो हाथी को हम यहाँ से निकाल देते हैं। हाथी राजा, आप यहाँ आ जाओ। चलो चलो, ओ नो, ये सो रहा है, चलो आप बैक हो जाओ। कोई बात नहीं, आप यहाँ पे बैक हो जाओ। वाह, ये क्या, वाह, ये देखिए टकला। वो नो, टकला, आप यहाँ पे क्या कर रहे हो? आपको कहीं जाना है? चलो आपको मैं हाथी की सवारी कराता हूँ। ये देखिए मैंने टकले को हाथी पे बिठा दिया। वाह, कितना प्यारा लग रहा है। चलो हाथी राजा, टकले को यहाँ से लेकर जाओ। धीरे धीरे आना हाथी राजा, जल्दी से आ जाओ। चलो यहाँ से निकल जाओ, ना शेर आ जाएगा। वो नो, ये क्या, वाह, ये देखिए दोनों आपस में लड़ने की कगार पे। ओ नो, ये हेलीकॉप्टर क्या कर रहे हैं यहाँ पे? वाह, दोनों जेट, ये देखिए टक्कर मारने की। नो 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 नो,
यहाँ पे आपको एक्सीडेंट हो जाएगा। चलो आप बैक हो जाओ, आप भी यहाँ से बैक हो जाओ। चलो निकलो निकलो निकलो, जाओ यहाँ से। कोई लड़ाई झगड़ा नहीं, आप दोनों लोग बहुत झगड़ते हो। चलो यहाँ से निकल जाओ।